देखो, ईगल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पेट भरने के लिए दूसरे पक्षियों पर हमला करता है, लेकिन पक्षियों की दुनिया में सभी पक्षियों का एक आम दुश्मन होता है जो कि है उल्लू। अगर किसी भी पक्षी को उल्लू दिख जाए तो वे तुरंत ही उस पर हमला कर देते हैं और उसे मार डालते हैं। इसके अलावा अगर ईगल को गलती से भी कहीं उल्लू दिख जाए तो वो इसे जीवित ही नहीं छोड़ती। लेकिन आखिरकार ऐसा क्या है जो सभी पक्षी उल्लू से इतनी नफरत करते हैं, चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो उल्लू बहुत ही चालाक पक्षी होता है, साथ ही रात के समय इसको बिल्कुल साफ दिखाई देता है, जिसका फायदा उठाकर रात में चुपचाप से दूसरे पक्षियों के घोंसले में जाकर उनके अंडों को खा जाते हैं। साथ ही ये उनके घोंसले को भी तहस नहस कर देते हैं, क्योंकि अन्य पक्षी रात में स्पष्ट रूप से नहीं देख पाते, इसलिए वे खुद को बचाने के लिए उल्लू से फाइट करते हैं। उल्लू इसका फायदा उठाता है और आसानी से उनको हरा देता है। यही कारण है कि ईगल और अन्य पक्षी उल्लू से इतनी नफरत करते हैं कि उन्हें देखते ही मार देते हैं।